यार गाइस जैसे कि आप सब देख सकते हैं हमारा जो हमारे एक और नया प्रोडक्ट है जो वीडियो कर लेते हैं इसकी अनबॉक्सिंग को देखते हैं इसमें से निकल गया है। तो यार गाइस जैसे कि आप सब देख सकते हैं इसमें से निकले हैं हमारे दो मॉस्किटो किलर लैंप। आप इसे इस तरीके से जो है प्लग इन करके और बटन चालू करके इसे छोड़ सकते हैं। जो है मॉस्किटो इसकी तरफ अट्रैक्ट होकर इसके अंदर आके अपने आप मरने वाले। इससे किसी भी तरह का धुआं नहीं होने वाला, किसी भी तरह का पोल्यूशन नहीं होने वाला और ये जो है काफी ज्यादा सेफ है। बात करें इसके रेट की तो यार गाइस इसका जो है पूरा बिल मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो यार गाइस जैसे कि आप सब देख सकते हैं कैश ऑन डिलीवरी के थ्रू मुझे पड़ा सिर्फ और सिर्फ 99 रुपीज़ में। अगर आपको 100 रुपये के अंदर आपको दो जो है मॉस्किटो लैंप मिलने वाले जो काफी सस्ता रेट आपका इसको पड़ने वाला है। बाइक इसकी सारी बैंक डिटेल आपको मेरे चैनल को वीडियो मिल जाएगी, वहां से आप इसे जाके एक बार चेक जरूर करें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।